ओके, मैं फिर से एक बार और काट देता हूँ। हैप्पी बर्थडे टू मी, हैप्पी बर्थडे टू मी। ओके, काट दिया मैंने। ये हमारे मैनेजर। ओके, यहाँ देखो मैं पोत दिया हूँ, थोड़ा बहुत पोत दिया हूँ, इससे ज़्यादा नहीं पोत सकता। So this is what I got. Thanks to the W8. वेलकम टू द चैनल एवरीवन, होप यू आर सुपर हेल्दी एंड फिट। तो आज ये ब्लॉग बना रहा हूँ, काफ़ी लॉन्ग टूर होने वाला है आज, जो करीब 850 किलोमीटर का है। बट बिफोर दैट आई वांट टू टेल यू समथिंग दैट आई हैव लेफ्ट माय जॉब एंड आई एम कम्प्लीटली शिफ्टिंग फ्रॉम हैदराबाद टू भिलाई, विच इज़ माय होम टाउन। एंड लास्ट फ्राइडे वॉज माई लास्ट डे इन द कंपनी। प्लान हमारा ये है कि आज मैं कार लेके जाऊँगा, देन आई विल ड्रॉप देयर एंड आई विल रिटर्न ऑन 18th बाई बस। उसके बाद फिर मैं अराउंड 31st को फिर जाऊंगा, बाइक लेके जाऊंगा, फिर कम्प्लीटली भिलाई में रहूंगा। बिफोर दैट तो मैं पैकिंग वैकिंग अभी कर लिया हूँ सब, तो लेट मी शो यू। सो ये है मेरा कपड़ों वाला बैग, इसमें मेरे पूरे 6 पेयर शूज़ और 2 अभी रखा हुआ हूँ, वापस आऊँगा यही 2 पहनने वाला हूँ। एंड इसमें भी कपड़े ही हैं, इसमें लैपटॉप, ये मेरा स्टोव है, ये मेरा इलेक्ट्रिक कुकर, बहुत सारी चीज़ें हैं यार, मैं बता नहीं सकता क्या है इसमें। ये है क्रॉकरीज वगैरह है इसमें, और ये ब्लू वाले में यूटेंसिल्स है। पैकिंग किया हूँ तो पैकिंग ये तो करना नहीं है, ये तो डंबल है। बताओ और क्या रह गया, एक क्रिकेट बैग रह गया। अभी राइट नाउ अभी हो रहा है करीब 1:59, 2 o'clock हो गया। वी आर सपोज टू लीव अराउंड 2:30, करीब 7 o'clock के आसपास हम लोग आदिलाबाद पहुँचेंगे। उसमें हम लोग पहुँचेंगे अराउंड 5 o'clock 6 o'clock होप सो। फिर मैं पैकिंग में ही करता हूँ, फिर मिलता हूँ आपको कार में। नाउ वी आर एट 38398 एंड अभी पेट्रोल भरा रहा हूँ फुल टैंक। सो राइट नाउ आई एम नियर द स्टेडियम, ओपल स्टेडियम। वहाँ से भाई हम जाएंगे पहले कोंडाला वाटरफॉल, जो करीब है 267 किलोमीटर। कोंडाला वाटरफॉल तेलंगाना स्टेट का सबसे बड़ा वाटरफॉल है। मैं सोचा कि रास्ते में पड़ रहा है आदिलाबाद जाते हुए, तो पहले चल लेते हैं, वहीं पे घूमना भी हो जाएगा और एक और प्लेस कवर भी हो जाएगा हमारा। You don't give a damn about what I do. You think you're the coolest. Who would ever wanna be like you? You left my heart in pain. Yeah. एकदम सीधा रोड है, मतलब कोई रुकावट नहीं, मस्का है वो, मस्का। सुबह सुबह वाटरफॉल देखने का तो मजा ही कुछ और होगा। मैं गलती से आगे चला गया था, लेकिन फिर पीछे आया बैक करके, यहाँ से 11 किलोमीटर। तो बैड रोड स्टार्ट हो गई है, पता नहीं और कितना किलोमीटर होगा। यहाँ तो बता रहे हैं 13 मिनट में पहुँच जाएंगे हम लोग। आई डोंट थिंक कि 13 मिनट में पहुँचेंगे, ऐसे ही रोड रहा है। ओए ओए ओए, आराम से आराम से, टायर पंचर ना हो जाए। ओके, सो आई हैव रीच्ड कोंडाला वाटरफॉल का जो पार्किंग एरिया है वो यहाँ पे है। तो यहाँ पार्किंग काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे आपको टी स्टॉल्स वगैरह आपको मिल जाएगा। इस वक्त अगर आप कुछ खाना चाहते हो तो इस वक्त आपको इडली डोसा तो नहीं मिलने वाला, यहाँ पे आपको ब्रेड ऑमलेट ज़रूर मिल जाएगा। सो इट्स मॉर्निंग टाइम है 9 to 5, लेकिन आप इस वक्त जा सकते हो। यहाँ से आगे जाएंगे, वहाँ से फिर शायद नीचे जाना है। क्लाउड्स है, मतलब सनराइज या सन तो दिख ही नहीं रहा बिल्कुल। तो आज करीब 850 किलोमीटर का ट्रैवल होने वाला है, उसके साथ साथ कोंडाला वाटरफॉल भी देखेंगे। वेल यहाँ पे बहुत अच्छा व्यू है उधर,
500 स्टेप्स हैं। ये क्लोज तो नहीं है, साइड से छोटा सा गेट खुला हुआ है, वहीं से जाएंगे। यार बहुत अच्छा दिख रहा है, लेकिन यार अभी अगर पानी होता है यहाँ पे तो और ज़्यादा अच्छा दिखता। तो समर सीज़न में यार पानी तो आपको नहीं मिलने वाला है, तो समर सीज़न में आने का कोई फ़ायदा नहीं बनता। बारिश के मौसम के बाद जो एक टाइम होता है ऑटम का, उस टाइम पे आओ, उसी टाइम पे आपको देखने को मिलेगा मस्त वाटरफॉल। तो यहाँ पे एक हट हाउस बना दिया है इन लोगों ने, ताकि आप यहाँ से आनंद उठा सकते हो व्यू का। आवाज़ गूंज रही है। जितना आसानी से हम लोग नीचे उतर रहे हैं, उतना ही मुश्किल होगा चढ़ने में। यहाँ तक पहुंच गया, तो वहाँ से पानी गिरता है एंड ये पूरा जलमग्न हो जाता है। राइट नाउ अभी तो पानी नहीं है, इट इज सेफ टू गो। तो रेनी सीजन में तो आप भूल ही जाओ, आप यहाँ तक तो आ ही नहीं सकते। आप जा सकते वहाँ तक, आप वहाँ से खड़े होकर आप देख सकते हो। यहाँ तो पूरा पानी ही रहता है। ओके, कुंटाला वाटरफॉल करीब 47 मीटर ऊंची है और ये आदिलाबाद से करीब 58 किलोमीटर की दूरी पे है और ये कदम रिवर पे बना हुआ है। लोग यहाँ पे ज़्यादातर बारिश में ही आना पसंद करते हैं क्योंकि उस समय पानी का फ्लो बहुत ज़्यादा होता है। हमारे प्यारे सूरज देवता भी आ गए। अब क्यों ना वहाँ चलते हैं, वहाँ चले। यहाँ मछली है क्या? मेरे को अभी मछली दिखी है। नहीं, अभी मछली पका के नहीं खाने वाला। तो दिस इज मार्बल। घर में जो मार्बल वगैरह लगता है ना, जो टाइल्स मार्बल फ्लोर पे, वैसा ही मार्बल है ये। चलो धूप पड़ गई, अब चलते हैं। मैं थका तो नहीं हूँ, लेकिन यहाँ बहुत ज़्यादा स्वेटिंग हो रही है मुझे, और मैं तो उससे अच्छा है कि मैं मुंह धो लेता हूँ। फ्रेशनेस आ गई। यहाँ पे ब्रेड ऑमलेट मिलता है, तो ब्रेड ऑमलेट खाएंगे। आंटी ये बिना नमक का है ना? ये ना नमक कम है, ठीक है, ये मेरा है। बंदर भी आ रहा है खाने, जब बंदर भाग गया। अभी 9 आवर्स की जर्नी बची हुई है। लेट्स गो। सो ये 7 टोल है ये मेरा। अभी तक मैंने टोल में करीब 1000 से ज़्यादा तो हो ही गया होगा। अभी भी 90 किलोमीटर्स टू गो टू नागपुर। बहुत ज़्यादा नींद आ रही थी, तो अभी मैं कॉफ़ी पिया हूँ। एक शॉप में रुका था, वहाँ पे कॉफ़ी पिया। अभी ये अच्छा लग रहा है, अभी सुस्ती नहीं है और ये अच्छा है, ठीक है। बहुत ज़्यादा गर्मी है, पता नहीं मैं 31 को जब बाइक पे आऊँगा तो क्या हाल होने वाला है मेरा। 70 रुपीज़ तो और टोल डालना है। सर मैं पहुँच गया हूँ, बस नागपुर के आउटर में हूँ। ये बुट्टीपोरी जगह है, यहाँ पे मैं भैया रहते हैं, तो वहाँ पे जाने वाले हैं। भैया ने मुझे एड्रेस भेजा है, करीब 18 मिनट लगेगा पहुँचने में। तो ये अपार्टमेंट जा रहे हैं अंदर। So here's a view from here. वहाँ पे है बास्केटबॉल, वहाँ बास्केटबॉल खेलते हैं।
एंड वहाँ पे स्विमिंग पूल है। और बाय द वे वहाँ पे एम्स बन रहा है अभी, एंड उसके साइड में, उस साइड में TCS है। मैं भी अपनी आँखें नहीं खोल पा रहा हूँ, इतनी ज़्यादा धूप है। तो भैया से मिल लिया, अब हम निकल रहे हैं भिलाई के लिए। गूगल देवी हमको बोल रही हैं हम पहुँचेंगे अराउंड 7:30 बजे पहुँचेंगे। हरा के रहूँगा। सो दिस इज़ द मुंबई कोलकाता हाईवे एंड नाउ वी आर गोइंग टू जॉइन इट। वी जॉइन स्टेट टू भिलाई। You don't have to admit it now. You want me to stay, but I can barely use it now. You left my heart in pain. तो फाइनली मैं पहुंच गया अपने घर। कल करीब रात के 8 बजे के आसपास पहुंचा, फिर जाके सो गया। देन मैं सोचा कि सुबह उठ के फिर क्लोजिंग मैसेज मैं बना लूँ। सो आई हैव डन इट 850 किलोमीटर yesterday as well as I have seen the कुंडाला वाटरफॉल। इट वॉज ऑसम। होप कि आपको भी बहुत पसंद आया होगा कुंडाला वाटरफॉल। सो डोंट फॉरगेट टू हिट द लाइक बटन, एंड आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और पुराने हो लाइक और शेयर किया बिना तो जाना नहीं। तो टिल देन कीप ट्रैवलिंग, बाय।